हाँ जी भाई साहब, क्या परेशानी हो रही है आपको? महक ना आ रही जी, 12-13 दिन हो गए। नजला हो रहा है और थोड़ा नजला, खांसी ज्यादा है? थोड़ा तो सूंघने में भी दिक्कत आ रही है? जी महक ही ना आ रही, 12 स्वाद नहीं आ रहा किसी चीज में? तो फिर गले में खराश वगैरह कुछ? गले वाले में तो इतनी दिक्कत ना, खांसी वासी? महक ना आ रही। चलो तुम्हारी महक को ठीक करेंगे, दवाई देगा तुम्हें। और डॉक्टर मुझे भी थोड़ा नजला हो रहा है। अच्छा जी। मतलब 3-4 दिनों से जो अभी बारिश पड़ी थी उसकी वजह से शायद हो गया होगा। मैं थकन वकन तो नहीं होती है? खांसी वासी नहीं, खांसी नहीं है, नजला ही है बस? हाँ बस थोड़ा नजला। और बस तो आपकी जो आपको स्वाद नहीं आ रहा है, कोई वैसे ही बेटेस्ट हो रही है आपकी जुबान और आपको खांसी। हाँ आ जाओ। कौन सी कोई बढ़िया सी एंटीबायोटिक दो।